हम लोग अपनी लाइफ में जहाँ है उस जगह को, उस सिचुएशन को, उस स्थिति को, उन लोगों को जिनके साथ हम रहते हैं, उनको चेंज नहीं करना चाहते, क्योंकि चेंज इज़ वेरी वेरी हार्ड, यू नो, चेंज होना, बदलना, बदलाव सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है। लेकिन कहीं ना कहीं कुदरत का ये नियम है कि चेंज इज़ द ओनली कॉन्स्टेंट, मतलब कि चेंज ही एक ऐसी चीज़ है जो कॉन्स्टेंट है। दुनिया में हर चीज़ चेंज होती रहती है। और मैं मेरा एग्जांपल ले रहा हूँ कि मैं एक ऐसा बंदा हूँ जो चेंज होना नहीं चाहता, जो जल्दी चेंज नहीं होना चाहता है, क्योंकि चेंज बहुत ज़्यादा दुखदायक भी होता है, चेंज बहुत ज़्यादा पेनफुल भी होता है। अभी सोचो कि आपके जो दोस्त हैं, आप उनको छोड़ करके नए दोस्त बनाते हो, नई जगह पर जाते हो, अपने जगह से, जहाँ जिस जगह से आपकी इतनी सारी यादें जुड़ी है, इतनी सारी मेमोरीज जुड़ी हैं, उस जगह को छोड़ करके जब आप नई जगह पे जाते हो तो वो काफ़ी पेनफुल होता है और आपको अच्छा नहीं लगता। लेकिन अल्केमिस्ट बुक के ऑथर पावलो कोएल्हो बोलते हैं कि इफ़ यू आर ब्रेव इनफ टू से गुड बाय, देन लाइफ विल रिवार्ड यू विद अ न्यू हेलो। मतलब कि आप इतने बहादुर हैं और आप इतने ब्रेव हैं कि आप अपने करंट लाइफ को गुड बाय कह के एक नया लाइफ बनाते हैं, एक नया लाइफ चूज़ करते हैं, तो लाइफ आपको एक नया हेलो बोलता है, एक नई तरह से रिवार्ड करता है, नए लोगों से मिलाता है, नए मेमोरीज बनाता है, नए दोस्त बनाता है, तो लाइफ आपको ऐसे रिवार्ड करता है। बट बहुत सारे लोग चेंज होना नहीं चाहते, क्योंकि मैं खुद चेंज होना नहीं चाहता था, बिकॉज चेंज इज़ वेरी वेरी हार्ड, सबको जानते हैं। बट कुछ ब्रेव लोग होते हैं, कुछ बहादुर लोग होते हैं, कुछ करेजियस लोग होते हैं, जो चेंज हो जाते हैं, बदल जाते हैं, किस लिए? अपनी ग्रोथ के लिए। और लाइफ उनको रिवॉर्ड भी करता है, लाइफ उनको इनाम भी देता है, उनके चेंज होने का, उनके उस बहादुरी का इनाम देता है। और मुझे लगता है कि अगर सक्सेसफुल होने का कोई सबसे बड़ा क्वालिटी है तो वो क्वालिटी है बहादुरी का, वो क्वालिटी है करेजियस होना, वो क्वालिटी है ब्रेव होना। क्योंकि सारे इंसान ब्रेव नहीं होते और सब में हिम्मत नहीं होती, तो आप अगर ब्रेव हो तो आप कुछ भी कर सकते हो, किसी भी तरह का एक्शन ले सकते हो। सो ये रहा मेरा लाइफ का एक छोटा सा लाइफ लेसन। कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं। दिस इज़ फरहान शमीमी, थैंक यू सो मच।